भक्त तो सब है, सब वंदनीय, सब पूजनीय है, लेकिन आइए माता सबरी के विषय में कुछ कहते हैं। भगवान सद्बुद्धि दे, मेरे गुरुदेव कृपा करेंगे माता सबरी के विषय में कुछ आप लोग को बताओ कि सबरी मैया पूर्व जन्म में एक रानी थी। आप लोग सब जानते होंगे। ये महाकुंभ के अवसर पर उस समय में, ये सतयुग की बात है, राजा के साथ कुंभ स्नान गई थी। लेकिन ये भक्तिमती रानी थी। सत्संग से, भजन से, संतों के चरण में, भगवान के चरण में इनका अपार अपार स्नेह था। तो एक दिन राजा से कहती है कि राजन, हमको सत्संग में जाने का, यह जो सत्संग चल रहा है, हमको जाने का आज्ञा दीजिए। राजा कहते हैं, देवी ज़रा सोचो, हे रानी, तुम रानी हो क्या, ऐसे तुमको जाना और इन संतों के बीच में बैठना, सत्संग सुनना शोभा देगा? देवी ऐसा नहीं हो सकता है। तब मैया एक दिन रात को उठती है और जल समाधि लेती है, विनती करती है कि हे प्रयागराज, हे संगम, हमको अगले जन्म में राम जी का भक्त बनावे, संतों का सेवक बनावे और कृपा करे कि हमको सुंदरता अपनाई चाहिए। और वो जल समाधि लेती है। इसी के कारण अगले जन्म में एक सबर घर में जन्म लेती है। बहुत क्रूप रहती है मैया। देखिए इनका त्याग, इसमें भी ये भील राजा के बेटी बन के आती है, ठीक है, और नाम इनका उसमें अभी सबरी रहता है। इनके शादी के अवसर पर बहुत सारे पशु को भोज के दौरान बल काटने के लिए रखा जाता है। इनको खोल के भागती है और सीधा मतंग ऋषि के आश्रम के अगल बगल में रह के संतों का सेवा करती है। एक दिन मतंग महाराज जी, जो इनके गुरुदेव हुए, संत महाराज सिद्ध संत थे, वो कहते हैं कि भाई देखो, इस रात को कौन ऐसा है जो फूल ला के रख देता है, आश्रम साफ कर देता है, जलावन ला के रख देता है। तो एक दिन माता को पकड़ते हैं, कहते हैं देखो बेटी, अब चिंता मत करो, अब तुमको छिप के भक्ति करने की ज़रूरत नहीं, अब तुम आश्रम में ही रहो। और इसमें जो अन्य हमारे शिष्य लोग हैं जो विवाहित है, इनकी जो पत्नियां हैं, इनके साथ तुम रहो और निर्भय होकर रहो। तो इसमें सब और जो इनके शिष्य थे मतंग महाराज जी के, वो संदेह करते हैं कहीं ऐसा नहीं हो कि बाबा कहीं भटक तो नहीं गए अपने रास्ता में। तो इस चीज़ को मैया भी महसूस करती है। तब मतंग जी कहते हैं कोई बात नहीं, मेरा नाम ही मतंग है। मतंग के मतलब हाथी है। हाथी क्या है कि हाथी, कुत्ता भुगता हाथी चलता है। तो सबरी के जैसा त्याग, रानी से कुरूप हो गई, सबरी बन गई, सबर बन गई, लेकिन भक्ति नहीं छोड़ी भैया। भक्ति की सकल सुख के खान है, हे राम।